सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज का नया वीडियो आ चुका है और इस वीडियो में हम दिखाएंगे कि अपने बर्ड्स को हम कैसे नहला रहे हैं, क्योंकि सर्दियों के बाद हमने काफ़ी टाइम तक इनको वॉशिंग नहलाया नहीं है। ये खुद ही नहा लेते थे केज में, लेकिन आज प्रॉपर अच्छे से नहलाया गया है इनको। सो दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखो, ये मेरा वो पेयर है जिसने बेबी दिया हुआ है और ये थोड़ा सा गीला हो गया था, तो मैंने सोचा इसको थोड़ा सा धूप में गया, मतलब थोड़ा सा ऐसा रख दूँ कि बेबी सूख जाए। और ये वृद्धि है जो इनको देगी कोरिएंडर। देखो, अंदर डाल दो, अंदर डाल दो, बेबी को भी खिलाएगा। तो मैं आपको इसका बेबी दिखाता हूँ, छोटा सा प्यारा है, तो चुन्नू सा। ये देखो, ये राइट वाली इसकी फीमेल है, ये मेल है। बाकी ये पेड़ जो है वो नीचे बालकनी में है, इनको नहलाया जा रहा है। पानी नहला रही है इनको, आपको भी दिखाता हूँ मिले जाके कि इनको कैसे नहलाया जा रहा है। इसको मैं थोड़ी देर से रख रहा हूँ धूप में, ताकि बेबी को थोड़ी गर्माहट मिले। वैसे तो हमने नहलाया नहीं है बेबी को, तो उल्का इनको शावर से नहलाया है ताकि और ये सच बताऊँ बहुत ज़्यादा मज़े लेके नहा रहे थे। मैंने वो वीडियो चेक कर दी, लेकिन इन्होंने बहुत अच्छे से नहा रहे थे। ये वेट ही कर रहे थे कि हम इनको कब नहलाएंगे। तो चलिए नीचे चलते हैं और बाकी बाकी पेट्स दिखाता हूँ आपको, जो हमारे पेट्स हैं जिनको नहलाया गया, केज को साफ किया गया है। तो धूप में रखने के बाद ये हो चुके हैं नॉर्मल, और उनको वापस लेके जा रहे हैं बाकी पेरेंट्स के पास। वैसे तो खुद ही नहा लेते हैं, लेकिन बीच बीच में जब लगता है कि केजेस बहुत ज़्यादा गंदे हो चुके हैं, तो हम इनको अच्छे से नहला देते हैं। ये मेरा दूसरा पेयर है बजी का, जिसमें अभी बेबी नहीं दिए हैं, लेकिन मैंने इसकी मटकी लगाई हुई है। लेकिन मैं हटा दूँगा, इससे गर्मी आ चुकी है, तो साथ में मैं हटा दूँगा। ये हमारा निक्कू है, मोस्ट सक्सेसफुल पैरेट। ये 2 बजी और डाले हुए हैं इसके अंदर। ये हमारे कॉकल के साथ है, जैकी और गेंडे के साथ, उनके साथ रहते हैं दोनों। तो ये पिट्टू है, पिट्टू अभी नहाने के बाद ये बहुत ज़्यादा कुछ ना कुछ बोलने जा रहा है, तो इसको वेट था कि हम इसे नहलाएंगे। वो वाला दरवाजा बंद कर दो लट्टा, सामने वाला।
ये देखिए चिट्टू कितने मजा आने वाले में से ओपनली बैठने में, इसी में मिलती है। होप तो ये उड़ भी पाते, बेचारे उड़ नहीं पाता इसलिए यहाँ पे। Thank you for watching. Please like, subscribe and share our channel and support.